बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ नरगिसी कोफ्ते। इसके लिए चाहिए कीमा 1 किलो, खुश पिसा हुआ धनिया 1 चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, गरम मसाला 1 चाय का चम्मच, जीरा 1 चाय का चम्मच साबुत, 2 चम्मच छोटी हुई लाल मिर्च, 1 चम्मच नमक का, भुने हुए पीसे चने 4 चाय के चम्मच, 2 अदद बड़ी प्याज चॉप कर लें, बाकी बाद में। अब इसको सबको मिक्स करूँगी। और इसी के साथ चाहिए होंगे मुझे अंडे, जो ख़ास चीज़ है नरगिसी कोफ्तों में। मैंने लिए हैं 7 अदद, आपकी मर्ज़ी जितना मर्ज़ी लें। हरी मिर्च और हरा धनिया बारीक कटा हुआ, इसके साथ ही 2 अंडे इसमें जाएंगे। और ग्रेवी बनाने के लिए आपको चाहिए 3 अदद प्याज दरमियाने साइज़ के, 3 अदद टमाटर बड़े। इनको फ्राई करेंगे और फिर ग्राइंड कर लेंगे। और ग्रेवी के साथ जो मसाला जाएगा, हल्दी आधा चम्मच, मिर्चें 2 चम्मच, नमक 1 चम्मच, पिसा हुआ ज़ीरा 1 चाय का चम्मच, धनिया 1 चाय का चम्मच और दही आधी प्याली। अब मैं इसको मिक्स करूँगी। अब ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसको अंडे पर लपेटूंगी। पहले कीमा लेंगे, इसको चपली कबाब की तरह हाथ पर फैला लेंगे। अंडा दरमियान में रखेंगे। और इस तरीके से सभी कोफ्ते हम बना लेंगे। गर्म हो गया है, अब मैं कोफ्ते फ्राई करूंगी। और साथ ही मैं मसाले की तैयारी कर रही हूँ। ये टमाटर प्याज फ्राई कर इसको मैं ग्राइंड कर दूंगी। कोफ्ते गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो निकाल दूंगी। टमाटर प्याज फ्राई कर मैंने उनको ग्राइंड कर लिया दही के साथ। अब इसका सारा पानी खुश्क करूंगी और सारे मसाले इसमें डालूंगी। धनिया, मिर्च, हल्दी, पिसा हुआ जीरा, नमक, लहसुन, अदरक। अब जब तक इसका पानी खुश्क होता है इसको मैं ऐसे ही पकाऊंगी। ये मसाला मेरा तैयार हो गया। अब मैं कोफ्ते इसमें रख रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी लगाऊंगी। तकरीबन 1 गिलास।